क्या आपको पता है ये 6 पंछी नहीं सुपर पावर हैं? नंबर 6 हमिंगबर्ड उल्टा उड़ सकती है, कोई और पक्षी नहीं कर सकता। नंबर 5 बाज 389 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से गोता लगाता है, दुनिया का सबसे तेज जीव बाज। नंबर 4 कौआ क्रो इंसानों से ज्यादा स्मार्ट औजार बनाता है, चेहरा याद रखता है और बदला भी लेता है। नंबर 3 तोता 70 साल तक जीता है और इंसानों जैसी आवाज निकालकर धोखा देता है, कुछ तो मरने के बाद भी बोलते रहते हैं। नंबर 2 अल्बाट्रॉस 10 दिन तक बिना फड़फड़ाए उड़ता रहता है, हवा को चाकू की तरह काटकर 1000 किलोमीटर एक दिन में पार। नंबर 1 एक आर्कटिक टर्न हर साल 90,000 किलोमीटर उड़ती है, ध्रुव से ध्रुव तक सबसे लंबी माइग्रेशन। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें।